अभी किसी प्रकार के इसमें कमेंट करना जल्दबाजी होगी। जैसा कि आप देख रहे हैं अभी भी कुछ कुछ धुआं निकल रहा है, फायर सर्विस वाले लगे हुए हैं, इसलिए इस पे किसी निष्कर्ष से पहुंचना जल्दबाजी। प्रथम दृष्टया तो देखा जाता है बहुमंजिला इमारत है, वहाँ के जो सिक्योरिटी पॉइंट हैं वो उपकरण लेके लैस नजर आते हैं और अन्य जगहों देखा जाता है, यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं नजर आया। फिर भी मैं कहूँगा कि अभी इसमें जो है कुछ किसी भी प्रकार का कमेंट करना जल्दबाजी होगी।